हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं बुलेट ग्रुप में। मैं जितेंद्र और आज हम बात करने वाले हैं टैपेड नॉइज के बारे में एंड उसका थोड़ा सोल्यूशन के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं सुनाता हूँ अपना जो मेरा स्टार्टिंग में जो इंजन का साउंड था वो पहले सुनाता हूँ, जो मैंने इंस्टाग्राम पोस्ट में भी डाला हुआ था। तो चलिए वो सुनते हैं। जो आपने साउंड सुना उस समय मेरी गाड़ी कुछ 2500 किलोमीटर 2500 किलोमीटर ही चली थी एंड साउंड जो था वो बहुत ज़्यादा लाउड था, जिसकी वजह से साइलेंसर का साउंड कम आता था, इंजन का साउंड ज़्यादा आता था। तो दोस्तों उसके बाद मैंने एक अच्छे मैकेनिक से जो कि यहाँ पर हैं उनसे चेक करवाया, डिटेलिंग करवाया एंड साउंड अभी जो है वो कैसा है वो मैं आपको दिखाता हूँ आपको, क्योंकि ऑलमोस्ट कुछ उसके बाद मतलब 4000 किलोमीटर का चल चुकी है, ऑलमोस्ट 1500 किलोमीटर चल चुकी है। फिर भी आपको अभी का साउंड सुनाता हूँ, फिर बात करते हैं क्या सोल्यूशन है, कैसे उसको आप कम कर सकते हैं, क्या क्या उसके तरीके हैं, तो वो हम बात करते हैं बाद में। पहले साउंड सुनिए अभी का। तो आप वो चारों कनेक्टर हो या फिर आपका फ्यूल लाइन हो या फिर आपका हाइड्रोलिक रैपिड हो, ये ज़्यादा अगर साउंड को इंक्रीज करते हैं। अगर आपकी फ्यूल लाइन क्लीन नहीं है तो ऑब्वियसली आपके ऊपर हेड तक जो है वो प्रॉपरली इंजन नहीं पहुंच पाएगा और साउंड जो है उसकी वजह से इंक्रीज होगी। एंड अगर आपका जो हाइड्रोलिक रैपिड है उसमें प्ले है, हल्का भी प्ले है, तो वो जो साउंड है वो ज़्यादा हो जाएगा, तो इसकी वजह से साउंड इंक्रीज होता है। ठीक है, तो आपके साइलेंसर का साउंड से ज़्यादा आपके इंजन का साउंड आपको लगता है एंड ये रहेगा दोस्तों। इस पर सच बता रहा हूँ, अब इस पर वर्किंग चलेंगे, इस पर वर्किंग श्योरली करेंगे एंड इस पर अगर इन फ्यूचर जो भी सोल्यूशन मिलेगा वो मैं ज़रूर बताने की कोशिश करूँगा। बट हाल फिलहाल के लिए कोई भी सोल्यूशन नहीं है। जो भी आप वीडियोस देखते हैं कि हाँ भाई हम टैपेड नॉइज़ को कम कर रहे हैं, वो इनिशियल दिखाते हैं, मतलब अभी उनने वर्क किया एंड वो क्लीन हो गया, बट उसके बाद जब वो रिव्यू डालेंगे लॉन्ग टर्म का कि मतलब 1000-1500 किलोमीटर के बाद क्या हुआ, तो वो भी यही बोलेंगे कि इंजन का साउंड जो है जैसा पहले हमने करवाया था वैसा ही हो गया। ठीक है, तो कोई भी टेम्परेरी सोल्यूशन मत जाइए, मेरा सजेशन ये रहेगा। अगर फिर भी आपको कुछ करवाना चाहते हैं तो आप जरूर करा सकते हैं, वो टोटली अप टू यू। एंड आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगी होगी एंड मैं कैप्चर नहीं कर पाया वो बिकॉज मैं किसी और वर्क में स्टक था, फंसा हुआ था, तो मैं वो आपको कवर करके नहीं दिखा पाया। एंड बहुत दिनों से वीडियोस भी बहुत कम आ रही हैं, तो अभी थोड़ा ट्राई करेंगे कि आपको वीडियोस जो है कंटिन्यूसली एंड टाइम देना शुरू करें। तो दोस्तों यहाँ पे थैंक यू सो मच फॉर योर सपोर्ट एंड ख्याल रखिए, ध्यान रखिए और देखते रहिए बुलेट को। ऐसी बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव ब्लॉग आपके लिए आते रहेंगे। बाय।